बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आपको कल बताया था कि हम जा रहे हैं भुलवाल। भुलवाल का ये गांव है सरदारपुर नून। ये नूनों की स्टेट कह लें आप इसको। मैंने आपको रास्ते में भी दिखाया है कि यहाँ पे माल्टा और किन्नू की हार नस्ल तो है ही है, मगर उसके अलावा भी बहुत सारे फलों के दरख्त मौजूद हैं, पौधे मौजूद हैं। जैसे ये अब आपके सामने अगर हम देखें तो अमरूद अमरूद का ये बाग है। अच्छा, इसके साथ ही मूव करेंगे तो सामने हमें आम आम का दरख्त मिलेगा, पूरा बाग। कुदरत का इंतहाई इनाम है ये जगह। आप देख लें कितनी खूबसूरत। अभी आम का आगाज है ये ना। अच्छा, यहाँ पर जो ये आम लगे हुए हैं ना, इनकी भी तकसीम है। ये बाएं जानिब मैंने आपको पहले आम दिखाए हैं, अभी ये देख लेते हैं यहाँ पे। ये ये है जी अचारी आम। ये जो अचार डलता है ना जी, ये आम है अचार वाला। नहीं, अच्छा, ये ठेके पर दे दिए जाते हैं। अब ये दाएं जानिब जो है, इनको ये बता रहे हैं कि जी ये आम जो है वो खाने वाले हैं। थोड़े फासले पे सामने वहाँ पे वो जो है ना केला भी है, लेकिन मेन अगर देखा जाए तो ये आम जो है उसके दरख्त, यहाँ पर ये आम का बाग है। तौर पर यहाँ ये आम का बहुत बड़ा बाग है। उसके अलावा मैंने देखा है यहाँ पर केला भी है और मुख्तलिफ, हमने वो अमरूद भी देखा है। जी जी, बहुत मुख्तलिफ किस्म के फल यहाँ पर देखे हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? और इधर मुझे आम नज़र नहीं आ रहे, उधर नज़र आ रहे हैं। ये जी मैं आपको सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा कि इधर जौन से आपको आम नीने नज़र आ रहे हैं, इधर तूफ़ान बहुत ज़्यादा है और बारिश हुई है। इनकी वजह से बहुत नुकसान हुआ है, गिर गए हैं, कुछ कुछ रह गए हैं और कुछ किधर हैं किधर नहीं है, ये आप देख रहे हैं सामने। बाकी फिर भी अल्लाह पाक की तरफ से ये चीज़ें आती हैं, ये तो चलता रहना है। और बाकी अल्लाह पाक की तरफ से हमको ये बहुत बड़ी नेमत हासिल है। ठीक है, हमारे पास अमरूद हैं, किन्नू है, आम है जी, केला वगैरह, इधर तकरीबन हर फल हमारे पास मौजूद है। सबसे जो से मशहूर है हमारे पास वो किन्नू है। किन्नू के बहुत ज़्यादा बाग है हमारे पास इधर। हर तरह का किन्नू मिलता है जी, हर तरह का। यानी उसमें हर नस्ल का? जी, हर नस्ल। मौसमी भी रेड इधर है, ब्लड है, रेड ब्लड भी है, और इधर किन्नू भी है, फ्रूटर भी है जी। तकरीबन सारी नस्लें उनमें है इधर हमारे अच्छा, पास। ये गांव इसका नाम भी बता दें और यहाँ के जो मलक हैं, जो जी जी यहाँ के सरदार हैं, उनका भी हवाले से। जी, इस गांव का नाम है सरदारपुर नून।
ये मेजर हामिद अली नून साहब का है, वो फोत हो चुके हैं, अभी उनके बेटे हैं मलक आंबर अली नून साहब। तो ये उनका गांव है जी। ये साबिक वज़ीर आज़म फ़िरोज़ खान नून साहब के कज़न थे अहमद साहब, ये उनका है गाँव जी, सरदारपुर। देखें जी, बड़े खूबसूरत नज़ारे बिल्कुल ये। तो ये जो है ज़्यादा नुकसान जो है मौसम की वजह से भी हो गया। लेकिन अगर थ्रू आउट बात करें तो यहाँ के रहने वालों के लिए मैं कहूँगा ये एक नेमत है। बिल्कुल पोल्यूशन नाम की कोई चीज़ यहाँ पर मौजूद नहीं। इतने दरख्त हैं, साफ हवाएं, सेहत अफ़ज़ा मुकाम इसे कह सकते हैं। ये जो पौधे हैं, ये जो बाग है, ये मीठा जो होता है, अब मुझे नहीं समझ आ रही उर्दू में इसको क्या कहेंगे। ये देखें, ये लगा हुआ भी नज़र आ रहा है मुझे, ये मीठा है जी। मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर इस सरज़मीन में अल्लाह ताला ने अपनी नेमत बहुत ज़्यादा रख दी है। ये देख सकते हैं आप, ये सामने बहुत सारे लगे हुए हैं फल। हर तरह का फल यहाँ पर अवेलेबल है। और पोल्यूशन नाम की चीज़ मुझे यहाँ कोई नज़र नहीं आई। तेला लगे जी बीमारी लश्करी हम ही वजह कनो घट है जी। हाँ तो 6वें महीने दी 10-15 को पकदा है, वही लगती है। अच्छा, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ कितनी किस्म ਦਾ अंब है? इंदे विच चिट्टा चौसा, फजरी लटोर, अनवर लटोर, माल्टा सरोले, लंगड़ा चौसा, ये वैरायटी। अच्छा, ढेर मैं बूटे खाली वेखे जी हाँ, वो बीमारी की वजह बीमारी की वजह ते ये पता नहीं लगा ये क्या होया। ये तेले की वजह जी। स्प्रे की उतो आ गए बारिश की वजह कनो तेला लग गया, तेले की वजह कनो ये जराना या थे गया, बीमारी लग गई है। अच्छा, तुसा ये ठेका घिना या क्या? ठेका ठेका तो फिर इसकी सप्लाई किस तरह से वेच चुकी में? ये वेस्ट हुई हैं जो पिशावर वन विकसी जी। हाँ जिस तरह ये आम तुसी दस रहे हो भी ये खराब हो गया, ये थोड़े जिम्मे या मलका दे? फिलहाल 3.5 में है थोड़े जिम्मे है जी। हाँ तो वाल नुकसान ना बहुत ज्यादा थी है। जी। हाँ नुकसान तो थी वैसे आखिर करे सू गाल अच्छा, गाल तो करनी है ना उन्हें को। सारा चंगा बढ़ जाता तो उन्हें को पता है, जे माड़ा बढ़ गया तो उन्हें को पता है रेसन तावन जी। अल्लाह भावे करे सन। भाईजान बहुत शुक्रिया, अल्लाह तुम सलामत रखे। आमीन बड़ी मेहरबानी भाई। आमीन।